सो गाइस, जैसे आप थंबनेल देख के समझ गए होंगे, इस वीडियो में हम देखेंगे कि वाई फैन मेक नॉइज ऑन इन्वर्टर। आपने अक्सर अगर आपके घर में इन्वर्टर होगा तो आपने ये चीज़ जरूर नोटिस की होगी कि आप जब भी फैन को, अगर फैन नॉर्मल सप्लाई पे चल रहा है तो ये कोई साउंड नहीं करता कोई ज़्यादा, बट जैसे ही आपने देखा होगा इन्वर्टर पे चलता है तो ये कुछ साउंड प्रोड्यूस करता है, जैसे कोई हमिंग साउंड। तो हम इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये ऐसा क्यों करता है और इसका सोल्यूशन क्या है। तो ये जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। मेरा नाम है अमित रावत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की जर्नी। सो देखते हैं वाई फैन मेक नॉइज ऑन इन्वर्टर। ठीक है, तो सबसे पहले हम समझते हैं जो हमारे घर में सप्लाई आती है, बेसिकली वो आती है पावर स्टेशन से सप्लाई आती है। वो आती है थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पोल से हमारे घर में सप्लाई आती है। वो आती है हमारी 230 AC वोल्टेज आती है। ठीक है, अब हमारे घर में जैसे एक इन्वर्टर है और एक बैटरी है। ठीक है, तो क्या हुआ, ये 230 AC वोल्टेज हमारे जाती है इन्वर्टर में जाती है। ठीक है, उससे पहले ये MCB बॉक्स में मीटर में होते हुए जाती है हमारे घर पे पहुंचती है। ठीक है, वो मैंने चीज़ ऐड नहीं की है। ठीक है, तो अब क्या होता है, ये इन्वर्टर क्या करता है, इन्वर्टर हमारा क्या करता है, जो AC को, ये AC हमारे घर में इसको AC मिल गई, ये AC को करता है DC में कन्वर्ट करता है। DC में कन्वर्ट क्यों करता है, क्योंकि जो बैटरी होती है ये सिर्फ DC पे चार्ज होती है, इसलिए ये AC ने इसको DC में कन्वर्ट किया। इन्वर्टर ने AC को DC में कन्वर्ट किया और DC हमारी बैटरी को मिल गई और ये चार्ज हो गई। ठीक है, अब जैसे हमारा मेन सप्लाई जो है ये कट ऑफ हो गई है। ठीक है, ये पावर कट ऑफ। ठीक है, तो अब क्या होगा, अब ये हमारे जो बैटरी है इसमें तो DC सप्लाई है, और जो हमारे घर के जितने अप्लायंसेस जैसे फैन हो या कोई भी अप्लायंसेस हो, वो इस तरह से डिजाइन रहते हैं कि वो चलते हैं सिर्फ AC पे। ठीक है, तो क्या होगा, ये DC जाती है वापस इन्वर्टर पे, और इन्वर्टर क्या करेगा, इस DC को कन्वर्ट कर देता है हमारा AC सप्लाई पे। ठीक है, और ये AC सप्लाई हमारे अप्लायंस को मिल गई और ये इस तरह से ये चलते हैं। ठीक है, बट जो सारी प्रॉब्लम आती है वो आती है इस कन्वर्जन में, सारी दिक्कत आती है वो। ठीक है, होता क्या है, जिसके कारण क्या होता है, फैन में आती है हमारी हमिंग साउंड आती है। तो इसको जानते हैं कि ऐसा होता क्यों है। ठीक है, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एक ब्रीफली कि AC और DC होता क्या है। ठीक है, ठीक है, तो AC हमारा होता है ऑल्टरनेटिंग करंट। ठीक है, ठीक है, जो हमारे घर के जो सारे अप्लायंसेस होते हैं वो इस तरह से डिजाइन रहते हैं कि वो चलेंगे तो चलेंगे सिर्फ AC पे चलते हैं। ठीक है, जो इसकी वेव फॉर्म होती है, देखो वो देखते हैं वोल्टेज और करंट की जो हमारी वेव फॉर्म है AC की, वो किस तरह से रहती है। ठीक है, तो इसकी वेव फॉर्म रहती है, देखो इस तरह ये चलती है, इसकी पॉजिटिव नेगेटिव। ठीक है, इस तरह से, और इसको कंप्लीट को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, 1 साइकिल बोलते हैं इसको। ठीक है, और 1 सेकंड के अंदर चलती है ऐसी 50 साइकिल, इसलिए हम बोलते हैं 50 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी जो हम बोलते हैं वो यही बोलते हैं। इंडिया में जो बोलते हैं 50 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी, या हर अप्लायंस के ऊपर मेंशन रहती है, वो यही होती है। ठीक है, अब बात करें जो DC होती है, DC होती है हमारी कांस्टेंट। इसमें जो वोल्टेज और करंट की जो वेव होती है वो कांस्टेंट चलती है, या टाइम के साथ वेरी नहीं करती है। ठीक है, अगर आपने AC और DC के बारे में और डिटेल में जानना है तो मैंने वीडियो बना रखा, आप ऊपर आई लिंक में उसको क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, अभी आप समझिए AC और DC के बारे में। ठीक है, अब जैसे मैंने आपको बताया कि जो AC की वेव फॉर्म, उसको प्योर वेव फॉर्म ये मिलनी चाहिए AC की, बट होता क्या है, जब ये इन्वर्टर AC को DC में, फिर DC को AC में कन्वर्ट करता है, तो होता क्या है, इसके द हार्मोनिक्स प्रेजेंट इन द पावर सप्लाई प्रोवाइडेड बाय इन्वर्टर, इसके उसमें कुछ क्या होते हैं, हार्मोन आ जाते हैं। ठीक है, वो कैसे आते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं क्या टाइप्स ऑफ इन्वर्टर। जो हमारा सबसे पहला टाइप ऑफ इन्वर्टर आता था वो आता था स्क्वायर वेव, क्या था, स्क्वायर वेव इन्वर्टर। देखो जो इसकी सप्लाई होती है वेव फॉर्म की, देखो उसकी वेव फॉर्म की, देखो ये रहती है इस तरह से स्क्वायर वेव ब्लॉक की तरह। तो हमारी जो प्योर साइन वेव है वो तो ये है, और इसको मिल रही है ये, तो क्या होगा, इसलिए हमारे फैन को अगर ये सप्लाई मिलेगी इन्वर्टर के थ्रू तो वो क्या करता है, हमिंग साउंड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, फिर उसके बाद स्क्वायर वेव के बाद हमारा जो इन्वर्टर है वो आता है हमारा मॉडिफाइड साइन वेव। ठीक है, अब इसकी जो वेव फॉर्म होती है, देखो वो भी हमें प्योर AC की वेवफॉर्म नहीं मिलती, साइनोसॉइडल वेवफॉर्म नहीं मिलती है। देखो ये भी जिगजैग में है, अगर हमें प्योर नहीं मिल रही, और अगर ये सप्लाई भी अगर हम फैन को मिलती है तो उसमें भी क्या होगा, हमिंग साउंड हमारा प्रोड्यूस होता है। ठीक है, फिर जो हमारा थर्ड टाइप के इन्वर्टर जो लेटेस्ट इन्वर्टर आए हैं वो आते हैं प्योर साइन वेव। आप नाम से समझ रहे हो ये प्योर साइन वेव है, मतलब इनकी जो वेव फॉर्म होती है वो प्योर साइन वेव में रहती है। ये दिख रही है आप, प्योर साइन वेव है, जैसे कि हमें चाहिए वैसे ही मिल रही है इसको। तो फैन अगर आप प्योर साइन वेव को यूज करेंगे तो उसमें कोई भी हमिंग साउंड नहीं आएगा। तो इसका सोल्यूशन यही है कि अगर आप जो भी आप शॉप पे जाएं इन्वर्टर और बैटरी परचेज करने, तो आप हमेशा ये बात पर जरूर ध्यान रखिए, जो आपका इन्वर्टर है वो हमेशा प्योर साइन वेव का ही होना चाहिए। ठीक है, ताकि उसकी जो वेव फॉर्म हो वो प्योर साइन वेव, साइनसोइडल वेव फॉर्म को ही बने, और उसमें कोई हमिंग साउंड तब नहीं आएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका फैन आप आराम से रिलैक्स होके, अगर आपकी इलेक्ट्रिसिटी जाती है और इन्वर्टर फैन चलता है तो बिना कोई हमिंग साउंड के उसको आराम से रिलैक्स नहीं यूज कर सकते। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, बट फिर भी अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन होगा तो फील फ्री कमेंट डाउन बिलो, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब
कि बिना ना जाएं। मैं जल्दी मिलता हूं आपको अगली वीडियो में। टिल देन बी सेफ एंड स्टे हेल्दी।